कहते हैं कुछ जंगलात ऐसे होते हैं जहां दरख्तों के साए भी राज छुपाए रखते हैं। ऐसा ही एक जंगल था काला बिन। दिन के उजाले में भी वहां एक धीमी सी सुनसनाहट, एक अजीब खामोशी छाई रहती थी। गांव के बड़े बूढ़े कहते थे कि वहां एक नागिन रहती है जो इंसानों से नफरत करती है, मगर कोई नहीं जानता था कि उसके नफरत के पीछे एक अधूरी मोहब्बत की कहानी छुपी है। ये उस वक्त की बात है जब गांव का एक नौजवान आदिल लकड़ियां काटने रोज जंगल जाया करता था। आदिल नहायत सादा, नरम दिल और कुदरत से मोहब्बत करने वाला लड़का था। वो दरख्तों को काटने से पहले उनसे माजरत करता, परिंदों के घोंसलों से दूर रहता और हमेशा अपने इर्द गिर्द की हर चीज से नरमी से पेश आता। यही वो नरमी थी जिसने जंगल की नागिन का दिल बदल दिया। नागिन जो सदियों से इंसानों की बेवफाई, जुल्म और लालच से दूर रही थी, पहली बार आदिल को देखकर रुक गई। उसके अंदर एक अजीब सी कशिश, एक चुप सी रोशनी थी। वो रोज छुपकर आदिल को देखती, कभी किसी दरख्त के पीछे से, कभी झाड़ियों की ओर से। दिल में एक तूफान था जो हर दिन बढ़ता जा रहा था। और फिर वो दिन आ गया। नागिन ने इंसान की शक्ल इख्तियार की। वो एक परी जैसी दुशीजा बनी, बाल जैसे रात की सिपाही, आंखें नीले समुद्र जैसी, चेहरे पर वो दर्द जो सदियों में जमा हुआ हो। जब आदिल ने उसे पहली बार देखा तो चौंक गया। तुम कौन हो? उसने हिचकिचाते हुए पूछा। मैं जंगल की बेटी हूँ, उसने धीमी आवाज में कहा। तुम्हें कई दिनों से देख रही हूँ, तुम बाकी इंसानों जैसे नहीं हो। तुम्हारे अंदर कुछ है जो मुझे अपनी तरफ खींच लाता है। आदिल हैरान था, उसने कभी ये सोचा भी ना कि सादा दिल ने किसी ऐसी मखलूक को छू लिया होगा। लेकिन मैं इंसान हूँ और तुम, वो बोलते बोलते रुक गया। नागिन की आंखें भीग गई। मोहब्बत के लिए जात, नस्ल, रूप जरूरी नहीं होता, सिर्फ दिल का सच्चा होना काफी है। आदिल खामोश रहा। उसके दिल में हमदर्दी थी, मगर फैसला आसान ना था। उसने कहा, मैं तुम्हारी कदर करता हूँ, लेकिन मैं अपने लोगों से अलग नहीं रह सकता। नागिन ने एक थकी मुस्कुराहट के साथ उसकी तरफ देखा और कहा, मुझे मालूम था, मैं तुम्हें कैद नहीं करना चाहती। मोहब्बत कैद नहीं, कुर्बानी का नाम है। अगर तुम कभी लौटो तो जान लेना मैं यहीं होगी, तुम्हारे इंतजार में। आदिल ने उसकी नीली आंखों में एक आखिरी बार देखा, एक ऐसा लम्हा जिसमें सदियों का दर्द और लम्हों की मोहब्बत दफन थी। फिर वो खामोशी से वापस पलट गया। कहा जाता है कि उस दिन के बाद नागिन ने दोबारा किसी इंसान को नुकसान नहीं पहुंचाया। वो रोज उस जगह बैठती जहां आदिल लकड़ियां काटा करता था और आसमान की तरफ देखती है, जैसे ये जानती हो कि मोहब्बत जब सच्ची हो तो पलटकर जरूर आती है। वक्त के पंख होते हैं, वो उड़ जाता है, पीछे सिर्फ यादें रह जाती हैं। गांव में कई बरस गुजर चुके थे। आदिल अब पहले जैसा नौजवान नहीं रहा था। इसके चेहरे पर वक्त की गिर्द, आंखों में थकन और दिल में एक खाली जगह थी। एक ऐसा खला जिसे वो बरसों से समझने की कोशिश करता रहा, मगर नाम ना दे सका। जिंदगी ने इसे सब कुछ दिया, मगर सुकून नहीं। और फिर एक दिन, एक खामोश शाम, जब सूरज दरख्तों के पीछे डूब रहा था, वो एक बार फिर इसी जंगल की तरफ लौट आया। काला बिन की दहलीज पर जंगल वैसा ही था, खामोश, पुरअसरार, सांस लेता हुआ सा, जैसे हर शाख पर पत्ता इसकी वापसी को जानता हो। कदम कदम पर वो इन जगहों से गुजरता जहां वो पहले रोज आता था। दरख्तों की सरगोशियां सुनाई दे रही थी, जैसे कोई पुराना दोस्त पुकार रहा हो। फिर अचानक वो मुकाम आया, वही जगह जहां बरसों पहले एक नीली आंखों वाली लड़की ने पहली बार उससे अपना दिल बयान किया था। और वहां आज भी वो खड़ी थी। वक्त जैसे इस पर ठहर गया था। इसका चेहरा वैसा ही नाजुक, आंखें वैसी ही नीली, मगर अब इनमें वक्त का दर्द और शिद्दत नुमायां थी। उसके सांप जैसे जिस्म का निचला हिस्सा जमीन पर जमा था, मगर इसकी ऊपर जिस्म इंसान की तरह सीधा और पुरवकार खड़ा था। जैसे बरसों के इंतजार ने इसे थका तो दिया था, मगर तोड़ा नहीं। आदिल की आंखों में नमी थी, उसकी आंखों में आंसू आ गए। उसने कुछ कहना चाहा, मगर अल्फाज गले में अटक गए। नागिन ने धीमी आवाज में कहा, मैं जानती थी तुम एक दिन वापस आओगे। आदिल के कदम लड़खड़ाए। मैं देर से आया, शायद बहुत देर से। नागिन ने मुस्कुराकर सर हिलाया। प्यार कभी खत्म नहीं होता, सिर्फ वक्त की चादर ओढ़ लेता है। मैंने तुम्हारे इंतजार में अपने रूप नहीं बदले, क्योंकि मैं चाहती थी कि तुम मुझे इस तरह देखो जैसे उस दिन देखा था। एक खामोशी दोनों के दरमियान फैल गई। कोई हार नहीं, कोई जीत नहीं, सिर्फ दो दिल जो वक्त के सहरा से होकर मोहब्बत की घाटी तक वापस लौटते थे। क्या अब भी देर नहीं हुई? आदिल ने नरसती आवाज में पूछा। नागिन ने आस्था से अपना हाथ उसकी तरफ बढ़ाया। अगर दिल जागे तो देर कभी नहीं होती। जंगल के आसपास हवा ने सांस छेड़ा।
परिंदों ने खामोशी से गीत छेड़ा और काले बिन की शाखों ने पहली बार बरसों बाद खुशी से सर हिलाया। किसी ने सच कहा है, सच्चा प्यार ना वक्त मांगता है ना जुबान, बस एक पल और एक लौट आना। उसके बाद उन पर दोबारा फिर जवानी का एक जोश उभरा और वो हंसी खुशी अपनी जिंदगी बसर करने लगे।